हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं टुन्नी नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। हर खुशी से खूबसूरत तेरी शाम कर दूं, हर खुशी से खूबसूरत तेरी शाम कर दूं, अपना प्यार और दोस्ती तेरे नाम कर दूं। मिल जाए अगर दोबारा ये जिंदगी है दोस्त, मिल जाए अगर दोबारा ये जिंदगी ये दोस्त, हर बार ये जिंदगी तुझ पे कुर्बान कर दूं, हर बार ये जिंदगी तुझ पे कुर्बान कर दूं।